दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कारवाल प्लस कैप्सूल के बारे में, जानेंगे इसके बेनिफिट्स के बारे में। कारवाल कैप्सूल ये भाप लेने वाली गोली है, विपो कैप्स है। सर्दी जुकाम, बंद नाक, सिर दर्द आदि लक्षणों में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसको गर्म पानी में डाल के भाप लेने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है आपको। सर्दी जुकाम, बंद नाक, सिर दर्द। इसे आप कैप्सूल को फोड़ के रुमाल में भी डाल के इनहेल कर सकते हैं थोड़ी थोड़ी देर में। आँखों को बचा के रखें, मेंथल की वजह से जलन हो सकती है। बाकी बहुत ही बढ़िया कैप्सूल है ये। 10 रुपये की एक गोली है, सभी मेडिकल्स पे उपलब्ध।